तेरे अपने तहज्जुद की नमाज पढ़ेगी, तेरी खुशखबरी मिलेगी। और क्या। दोनों फिल्म देखा नहीं मैंने, 2 सौ अदा करे मैंने इसके लिए। समझे, मैंने क्यों ना पढ़ी थी उसकी नमाज, मेरी क्या हो गया था। किस दिन? जिस दिन मम्मी की खुशखबरी थी। तुमने क्यों पढ़ी होगी तुमने? तुमने पहले ना पढ़ी थी, मुझे क्या बात थी। पता नहीं, टेस्ट करा था उस दिन। तुम्हारी आँख ना खुली होगी, या तुम वो उस दिन में दिल्ली को जा रहे थे ना सुबह ही, तुम खाना बनाने में लग रही होगी। वो उस दिन तो तुम